अभयारण्य फार्म स्टे से आपको वेलकम कर रही हूँ, जो कि आपके बहुत ही नज़दीक दिल्ली से सिर्फ 4 घंटे की दूरी पे है। और ये एक नेचुरल हैबिटेट है और ये एक एक्सपीरियंस टूरिस्ट प्लेस है, जहाँ आप एक्सपीरियंस करेंगे हमारे ऑर्गेनिक और हेल्दी लाइफस्टाइल को। मैं कोशिश करती हूँ कि आपके लिए बिल्कुल फ्रेश लीव्स और फ्रेश वेजिटेबल्स को प्लक करूँ और उसे बना के आपको खिलाऊँ। तो मैं कोई भी, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि लीव्स को मैं वेस्ट नहीं करती हूँ, किसी भी पत्ते को भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने देना चाहती हूँ। मैं मेरे फार्म में, अभयारण्य फार्म स्टे में आपको जो ग्रीन टीज़ मिलेंगी वो कचनार है और महुआ है और अर्जुन की छाल है, जो आज के टाइम में हमारे हार्ट के लिए बहुत ही नेचुरल मेडिसिन का काम करता है। तो आप जब भी हमारे साथ फार्म स्टे करेंगे अभयारण्य में, तो आपको इन हेल्दी ग्रीन टीज़ और नेचुरल प्रोड्यूसेस को खिला के मैं हेल्दी बना के वापस भेजूँगी।